अरे रुक रुक रुक, ये तो राजू है। अरे राजू भाई, तुम पैदल जा रहे हो? ये देखो तुम्हारी गर्लफ्रेंड अब मेरी हो चुकी है। हम दोनों बहुत जल्द शादी करने जा रहे हैं, बुरा मत मानना। अबे भाग, यहाँ से देख लूंगा तुम दोनों को। दोस्तों मैं चंपा से कितना ज्यादा प्यार करता था, लेकिन आज उसकी शादी होने वाले हैं। ये बात सुनकर मानो मेरे तो दिल टूट गई है। मैंने कभी सोचा नहीं था कि चंपा मुझे छोड़कर दूसरे से शादी करेंगे। उस लड़के के पास एक गाड़ी क्या है, इसलिए चंपा उससे शादी करने जा रहा है। रुक जा बेटा, तेरे मम्मी पापा मर जाएंगे अगर तूने इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो। और कमेंट में लव यू मम्मी पापा नहीं लिखा तो साथ है। दोस्तों अगर मैं उस लड़के की गाड़ी से भी अच्छा गाड़ी बना नहीं पाया तो मेरा नाम भी राजू नहीं। दोस्तों मैं बहुत मेहनत करके वीडियो बनाता हूँ, लेकिन कोई मुझे सपोर्ट नहीं करते हैं। दोस्तों क्या आप इस गरीब को एक लाइक और सब्सक्राइब करके इस टूटे हुए दिल की हौसला बढ़ाएंगे? दोस्तों मैं बहुत मेहनत करके ये गाड़ी बना ली। अब इस गाड़ी को लेकर चंपा की शादी में जाकर उसकी औकात दिखाऊंगा।